अस्सलामुअलैकुम एंड हेलो एवरीवन। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। मेरे साथ जनाब आपकी जानी मानी शख्सियत शेख सलीम साहब। अस्सलामुअलैकुम हज़रात, खैरियत से होंगे। शेख साहब मुझे बताएं कि आपने आज सस्पेंस एक रखा हुआ था कि आए आपको घुमा के लाता हूं मैं कहीं से, तो वो क्या सस्पेंस है अभी तो बता दें, सब देख रहे हैं आप। सर सस्पेंस ये था कि भाई मेरे कुछ दोस्त हैं, उनकी फास्ट फूड की चेन है। अच्छा। और आज उनकी एक ब्रांच यहाँ पे हमारे लोकली बर्मिंघम में नहीं है, यहाँ पे किंग्स हीथ में। तो इसका मतलब ये है कि खाबे शाबे चलेंगे। बिल्कुल बिल्कुल, मैंने कहा चलें आप भी साथ और पब्लिक को भी लेके साथ चलें। हाँ, सब व्यूवर्स को भी साथ लेके चलते हैं। हाँ, और दिखाएं इनको कि क्या कुछ चल रहा है वहाँ पे। कुछ टेस्टिंग वेस्टिंग होगी और कुछ आपको दिखाएंगे कि क्या हल्ला गुल्ला हो रहा है। तो व्यूवर्स स्टे ट्यून और एंजॉय करें इस वीडियो को। हल्की हल्की ठकोर हो रही है जिस्म को। हाँ जी, गर्मी हो जाती है। हाँ ऐसे ही है। हाँ। ऐसे जी, ये सारा एरिया है जनाब इसका हाई स्ट्रीट किंग्स ईद की। बिल्कुल सर। और नॉर्मली काफ़ी बिजी होता है ये वीकेंड पे। खलोते नहीं जी रूस्टर। ये है जी शॉप। जी ये है जी शेख साहब के फ्रेंड। last week. And he says to me, "I'm coming down." And That's the problem, और कुछ नहीं है जी। ये फिर this is my very good friend Nawaz. long time. Nawaz, my childhood friend. Okay. My childhood friend. ठीक है, ठीक They've always been like that. And ये मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं मंसूर भाई. Mansoor bhai, nice to meet you, Mr. Mansoor. Thank you very much. He lives across the road from me. Next door neighbor भी हम Neighbor भी हैं. and more than that, you're more than next door neighbors, more than brothers. Exactly. That's really good. All of it. And what's happening? Some of the German companies, they come and do all the things. And he's part of it. Very good. Very nice. This is my older brother. Okay. This is my younger brother. Younger brother. And we known each other for nearly 45 years. Good. But he knows even the older brother. Okay. You're 50 साल होने वाले क्यों? All right. Hey,
वालेकुम सर। शेख साहब आप ये है मेरे दोस्त रूस्टर अरशद साहब। अच्छा, मेरे बड़े भाई भी हैं और मेरे बहुत अच्छे प्यारे अजीज हैं। ये इनकी दुकान है, यहाँ पे हम आज आए थे इनकी ओपनिंग के लिए। ये देख लें आप। अच्छा जी, खाना इनका खाया हमने, बहुत ही ज़बरदस्त। अच्छा जी, खाना वाकई हमने ट्राई किया, ये नहीं कि इन्होंने हमें दावत दी थी तो हम आए थे, और हम इसलिए तारीफ़ कर रहे हैं, खाना वाकई ही डिलीशियस था, ज़बरदस्त। तो आप भी अगर अराउंड हैं किंग्स हीथ के एरिया में तो ज़रूर आएँ और यहाँ पे आके ट्राई करें।